एक दिन चिंकी चूहिया को खेत में एक चमचमाता बीज मिला। उसने उठाकर कहा, अरे वाह, ये तो बीज नहीं, चूहे की किस्मत का वाईफाई राउटर लग रहा है। वो बोली, चलो इसे बोते हैं, शायद डेटा की जगह पनीर उग जाए। चिंकी रोज पानी डालती, बाकी चूहे मजाक उड़ाते। अरे चिंकी, तू पागल हो गई है, बीज से पेड़ उगता है, पनीर नहीं। लेकिन कुछ दिन बाद पेड़ उगाया और उस पर सच में पनीर, बिस्किट और काजू लटक रहे थे। सारे चूहे दंग रह गए। एक बोला, अरे ये तो सुपरमार्केट का चूहा ट्री है। दूसरा बोला, अब तो अमेज़न से भी तेज डिलीवरी मिलेगी। सारे चूहे झूम झूम कर खाने लगे। चिंकी बोली, देखा, मेहनत का पेड़, मजे का फल। उस दिन से वो पेड़ बन गया गांव का चूहा मॉल। और चिंकी को सब कहने लगे, चिंकी दीदी द चूहनियर।